गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं रैक्सकोप डीएक्स कफ सिरप के बारे में, जो कि एक 100 ml का होता है और गाइस ये एक सिप्ला फार्मा का होता है। तो गाइस बात कर लेते हैं इसके यूजेस की। तो इसका हम बहुत ज़्यादा यूज खांसी या कफ वगैरह की शिकायत होती है, जैसे कि सूखी खांसी हुई और फेफड़ों में सूजन वगैरह या इन्फेक्शन हो गया है या सूखा धसका होता है, तो इसमें हम बहुत ज़्यादा इसका यूज करते हैं। और गाइस बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो ये आपको 140 रुपीज़ में किसी भी मेडिकल शॉप से आसानी से देखने को मिल जाता है। और गाइस ये एंटी एलर्जी वगैरह में भी, जो कफ वाली सांसें होती है एलर्जी वाली, या एंटी टिश्यू या ड्रे सिरप, उसमें भी ये बहुत ज़्यादा काम करता है। तो गाइस वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।